तो दोस्तों हम क्या करते हैं, सर्वो में ना हमिंग नॉइस आ रही थी। ठीक है, इस पर क्या होता है, कोरोजन आ जाता है। ये देखो इसके कॉन्टेक्टर है, इस पर क्या आ जाता है, कोरोजन आ जाता है। तो उस कोरोजन को हटाने के लिए मैं इसमें रेग माल का यूज़ करूँगा। ठीक है, ये देखिए इस पर कोरोजन आ रखा है, इसको मैं साफ़ करूँगा। ठीक है, इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ, ये इसके छोटे छोटे कॉन्टेक्टर ये मैंने क्लीन कर दिए हैं इसकी जो है। ठीक है, ये लीड्स हैं इसकी। ठीक है, ये इसकी छोटे छोटे इसके ऊपर एडजस्ट होते हैं, मैं करके दिखाऊंगा आपको। और इसको हम क्या करते हैं, क्लीन करते हैं बिल्कुल। इससे क्या होगा, इसमें होमिंग नॉइस भाग जाएगी। ठीक है, देखते हैं हम प्रैक्टिकल करके। ठीक है, इसके बाद क्या करेंगे हम, ये ऐसा रेग माल होता है, छोटा है, इससे हम क्या करेंगे, इसको रगड़ेंगे इसको। ठीक है, इसको रगड़े के क्या हो जाएगा, इसको जब हम रगड़ेंगे ये काला काला इससे दूर हो जाएगा। इसको अच्छी तरह से रगड़ते हैं हम। ठीक है, ऐसे रगड़ना है इसको। ओके, तो इसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें ब्लोवर है ये हमारे पास, इसको लगा देंगे। ठीक है, ब्लोवर से इसकी धूल मिट्टी हट जाएगी। तो ये हमने ब्लोवर लगा दिया है। ठीक है, अब इसके बाद हम इसकी जो ऊपर हैं लीड्स वो लगाएंगे। तो दोस्तों ये है, देखो मैंने ये भी क्लीन कर दिए हैं दोनों साइड से। ठीक है, ये इसके ऊपर हम एडजस्ट करते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ एडजस्ट। ठीक है, ये हम एडजस्ट करेंगे, मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे एडजस्ट करेंगे। इनको ना आप अच्छी तरह से पीछे से भी आप साफ़ कर सकते हैं, इनको साफ़ करना पड़ेगा आपको। ठीक है, तो जैसे ही देखिए हम फर्स्ट है, इसमें से यहाँ से इसको निकालेंगे। ठीक है, यहाँ से इसको एडजस्ट कर देंगे, ये इसके ऊपर ही एडजस्ट रहेगी। ऐसे ही ऐसे एडजस्ट हो जाएंगे, इसको एडजस्ट करेंगे ऐसे। ठीक है, ओके, ये देखिए एक हमने एडजस्ट कर दिया है। इसके बाद हम दूसरा एडजस्ट करेंगे ऐसे ही। ये भी हमने क्या कर रखा है, ये हमने बहुत क्लीन कर रखा है। देखिए ये कॉपर की बनी होती है। ठीक है, इसको भी मैं एडजस्ट कर देता हूँ। ठीक है, ये अब हमारे दो एडजस्ट हो गए हैं। ये देखो तीसरा है जो, ये भी मैंने क्लीन किया हुआ पीछे से। ये जो है इस पे यहाँ पे कॉन्टेक्टर पे एडजस्ट होते हैं। ठीक है, इसको ना आपको बिल्कुल क्लीन करना है, इस पे कॉपर भी। ठीक है, जिससे उस पर अच्छा से एडजस्ट रहे। और इसको मैं यहाँ पे भी लगा देता हूँ। ठीक है, ये मेरा फिट हो गए हैं। ओके, देखो मेरा कॉन्टैक्ट होल्डर है, अब मैंने ये बिल्कुल क्लीन कर दिए हैं। और अब मैं क्या करता हूँ, मेरे सब ये जो कनेक्शन है वो टाइट होने चाहिए। पहली बात तो मैंने ये नहीं खोले हैं, लेकिन कनेक्शन आपके टाइट होने चाहिए। और इसके बाद मैं क्या करता हूँ, इसके बाद जो ऊपर का बॉक्स है इसका, ये वाला बॉक्स जो इसका कवर है, ये इसको मैं कवर को लगा देता हूँ। लेकिन मुझे कवर भी क्लीन करना पड़ेगा, ये देखिए। ठीक है, मैं कवर को क्लीन करता हूँ। ओके, देखो ऐसे इसको हम क्लीन करते हैं। ठीक है, नोज़ ब्लायर में लेके ये इसको ऐसे इसमें से निकाल दे, ऐसे करते हैं। ठीक है, ओके, समझ गया आप मैं कैसे बता रहा हूँ आपको। जैसे आपका ये है ना, ये ठीक है, इसमें हम नोज़ ब्लायर में इसको लेके ऐसे
ऐसे करते हैं, ठीक है, इनके बीच में, ठीक है। तो इनके बीच में हम इसको क्लीन कर देते हैं। ओके, तो ये बिल्कुल क्लीन हो गया है, ठीक है, देखो, ठीक है। इसके बाद देखो ये ऐसे मैं इसको एडजस्ट कर देता हूँ, ठीक है, अच्छी तरह से इसको एडजस्ट करना है। ये देखो, ठीक है, ऐसे रहेगा, इसको मैं टाइट कर दूंगा स्क्रू को, ठीक है। ये ऐसे बंद रहेगा, बिल्कुल क्लोज, ठीक है, ऐसे बंद रहेगा। इसके बाद मैं क्या कर देता हूँ, इसको टाइट कर देता हूँ, ठीक है, स्क्रू से। बाकी हम अपने सारे कनेक्शन देख लेते हैं, ठीक है, और इसको मैं टाइट कर देता हूँ, ठीक है। ओके, देखते हैं हम, फिर इसको चेक करके देखते हैं आवाज़ आती है नहीं। क्या करता हूँ, ये यहाँ से है मेरी सर्वो की MCB। अब मैं इसको उठा देता हूँ, चेक करता हूँ मैं आवाज़, वो हमिंग नॉइस आएगी या नहीं। बजरंगबली का नाम लेके चेक करता हूँ मैं। हमारी हमिंग नॉइस दोबारा फिर आ रही है, मुझे दोबारा फिर चेक करना पड़ेगा। तो हमें दोबारा फिर करना पड़ेगा ये। तो दोस्तों देखो, ये हमने इसको खोल दिया गया है। हाँ। और ये देखो, इस पे कोरोजन आ रहा है, इसको ये साफ़ कर रहे हैं। ये इसमें से हमने निकाला है, करो आप करो, ये इसके अंदर से निकाला है, इसको साफ़ करेंगे। इस पर देखो, ये इसकी वजह से हुमिंग नॉइस आती है, इस पर कोरोजन आ जाता है, इसकी वजह से हुमिंग नॉइस आती है। उस दिन मैंने क्या किया था, उस दिन मैंने ये साफ़ किए थे, इसको हमने पूरा वहाँ से इसके कनेक्शन हटाकर खोलकर पूरा निकाल दिया है। इसके यहाँ पे नट होते हैं, एक यहाँ पे और यहाँ पे जो इसका इंस्टॉलेशन होता है उसमें, फिर हमने इसको निकाल दिया, इसके अंदर से निकाल दिया गया है, ठीक है। आज हम क्या तो दोस्तों ये देखो, अब इसको हम इंस्टॉलेशन कर रहे हैं इसकी सर्वो में। ये रिकॉन का सर्वो है हमारा। अब इसको हमने सेट कर देंगे, इसके कनेक्शन करेंगे फिर, ठीक है। इसके जो हमारे कनेक्शन है ये देखो, ठीक है, 3 आउटपुट के 3 इनपुट के, ये इसको हम इसमें एडजस्ट करेंगे। और इसमें नीचे क्या होता है, नीचे 2 नट इधर होते हैं, बोल्ट इधर, 2 बोल्ट इधर होते हैं, ये देखो लास्ट में, और 2 इधर होते हैं। इसको फिर इंस्टॉलेशन करेंगे, फिर इसके कनेक्शन करके मैं आपको दिखा देता हूँ। ओके, तो देखो ये हमने कनेक्शन कर दिए हैं इधर से, ठीक है। अब इधर से कर रहे हैं, ये प्रॉपर्ली टाइट होने चाहिए आपके जो कनेक्शन है ना, ये आपके आउटपुट इनपुट के प्रॉपर्ली टाइट होने चाहिए। लूज़ ये आपके नहीं होने चाहिए, नहीं तो स्पार्किंग होने का खतरा रहता है और फिर फॉल्ट भी हो सकता है। चलो मैं करके दिखाता हूँ इसके कनेक्शन को। तो देखो ये हमने कनेक्शन कर दिए हैं इसके, और इसका जो ये है कनेक्टर, इसका जो ऊपर का कवर है इसको हम ढक देते हैं, ठीक है। ऐसे लगेगा, ये उल्टा नहीं है, नहीं सही है, ठीक है। पेंचकस लो, पेंचकस से इसको यहाँ से प्रेस करके सच्चे बना रहेगा तो वीडियो, इसको प्रेस करो दबा के, नीचे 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 प्रेस करो दबा के, ऐसे नहीं होगा ये, इसको ऐसे नीचे दबाएंगे और ये ऐसे टाइट हो जाएगा, ठीक है। इसको भी हम क्या करेंगे, इसको पहले हम ये जो आपका इसका नट है, ठीक है, जो इसको क्या करेंगे, इसको नीचे प्रेस करेंगे, फिर घुमा देंगे, ठीक है। ये देखो प्रॉपर्ली टाइट हो गए हैं, देखो ये हमारे इसके कनेक्शन। और जब आप कनेक्शन करते हैं क्या करना है दोस्तों, इन पे ना नंबर डाल लेना है, ठीक है, 1 2 3, ठीक है। ऐसे ही इसको फिर लगाना है, जैसे RYB के कनेक्शन होते हैं, ऐसे लिखना है आपको, जिससे आपको इसका एक पिक ले लेना, जिससे आपको याद रहेगा कि इसके कनेक्शन कैसे थे, ठीक है। इधर भी ओके, और इधर इसके 2 कनेक्शन, ये 2 इधर वायर लगी थी, ये भी इसमें आपको फ़ोटो खींच लेना जब आप कनेक्शन करना चाहते हैं, ठीक है। तो मैं देखता हूँ अब इसके पश्चात कि इसकी ह्यूमन नॉइस कम होती है या होती है, ठीक है। चलो मैं चेक करके बताता हूँ, ओके दोस्तों। तो
तो हम देखते हैं अब सर्वो के एमसीबी उठाओ, सर्वो के एमसीबी उठाते हैं और उसके बाद देखते हैं हीमिंग नॉइस आएगी नहीं। ठीक है, पीछे वो थोड़ा और ये देखिए जो हमारी प्रॉब्लम थी हीमिंग नॉइस वो दूर हो गई है। ठीक है, तो दोस्तों देखो ये अभी हीमिंग नॉइस बिल्कुल भी नहीं आ रही है। ठीक है, बिल्कुल सही हो गया हमारा सर्वो। ठीक है दोस्तों, आवाज नहीं कर रहे ना, घूम घूम के आवाज बड़ी देखो। ठीक है, ओके बाय।